एमआई नंबर चेक करने के लिए *#06# डायल करें तो देख सकते हैं आप इनवैलिड आ रहा है दोनों में। तो हम इसे तो इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा या वहीं से डाउनलोड कर लेना। तो इसे हम एक्सट्रैक्ट करेंगे। पहले तो एक्सट्रैक्ट होने लगा है, ये फोल्डर आ गया इसका। अब इसे ओपन करना है और मेरे लोडर को ओपन करना है यहाँ पे 2.727 इसे रन टू एडमिनिस्ट्रेटर देना है और यस कर देना है। और खुल चुका है। आप देख सकते हैं मिरेकल टूल खुल चुका है और ये क्रैक वर्जन है, इसे बॉक्स की भी ज़रूरत आपको नहीं पड़ेगी। तो सबसे पहले आपको मीडियाटेक एसपीडी में जाना है, फिर आपको कंट्रोल एम प्रेस करना है। एमआई का ऑप्शन आ गया है तो आपको एमआई स्विच ऑन ऑफ फ़ोन पे करना है। तो यहाँ पे अपना एमआई नंबर भर दीजिए जो आपका फ़ोन का हो, और एमआई नंबर चेंज नहीं करना है, इलीगल काम है तो इसे चेंज नहीं करना है आपको। तो एमआई नंबर इसे डाल देते हैं हम इसमें। एमआई नंबर हमने डाल दिया है। आप जैसा देख सकते हैं इसमें लिखा है एमआई नंबर चेंज इज इलीगल। तो अब आपको रिव्यू पे क्लिक कर देना है। अब आपको स्टार्ट बटन दे देना है और वेटिंग फॉर यूएसबी पोर्ट बता रहा है ये। तो अब आपको बैटरी निकालनी पड़ेगी फ़ोन की और वॉल्यूम माइनस का बटन प्रेस करना पड़ेगा और डाटा केबल लगा देना। देख सकते हैं डाटा केबल पकड़ चुकी है। और ड्राइवर इंस्टॉल कर लेना आप। एवर्ट बाय यूज़र यानी कि बंद हो चुका है। तो ये छोड़ चुका है तो हम इस हो नहीं रहा है इससे मिरेकल से। तो हम इसे क्या नाम दूसरे मेथड से बताएंगे आप कैसे कर सकते हैं। तो आपको इसमें एंड्रॉयड पे क्लिक करना है और रिपेयर ईएमआई नंबर पे क्लिक करना है और फ़ोन ऑन कर देना है आपको। और फ़ोन में जाके आप सेटिंग में जाएं। अब आपको अबाउट फ़ोन में जाना है और बिल्ड नंबर पे क्लिक करना है और डेवलपर ऑप्शन हमारा ऑलरेडी खुला हुआ है और आपको ये डेवलपर ऑप्शन ऑन करना है और यूएसबी डब्ल्यूइंग पे का ऑन करना है। हो चुका है और अब आपको
इसमें EMI नंबर फिल करना है। अब आपको स्टार्ट अभी SPD है, यहाँ पे हमें मीडिया टेक न्यू पे क्लिक कर देते हैं। मीडिया टेक CPU है इसका, और स्टार्ट बटन दे दिया। डाटा केबल अटैच करेंगे। देखिए, कनेक्टिंग टू फोन बैक फॉर ओके और रिपेयर EMI, लेकिन इसमें भी नहीं हुआ। EMI रिपेयर नहीं हो रहा है, तो देखते हैं। EMI तो वैसा ही होगा, खैर इनवैलिड है EMI नंबर इनवैलिड बता रहा है अब भी। तो EMI हम अब दूसरे क्रैक से EMI नंबर रिबिल्ड करेंगे। तो अब अलादीन से करेंगे। देखते हैं इससे होगा कि नहीं होगा। इसमें थर्ड से भी नहीं हुआ EMI रिपेयर। तो देखिए, ये ऑन हो चुका है अलादीन, और आपको EMI रिपेयर करना है। रिपेयर EMI, और यहाँ पे आपको EMI नंबर डाल देना है। EMI नंबर डालने के बाद एंड्रॉयड पे क्लिक करना है, न्यू पे क्लिक करना है, और स्टार्ट बटन दे देना है। और अब वॉल्यूम माइनस बटन प्रेस करेंगे और डाटा केबल अटैच करेंगे। देख सकते हैं आप, पकड़ चुका है लैपटॉप। और ये देखिए, बता दिया EMI नंबर डन कर दिया है, और EMI ओके लिख के आ गया है। तो आप देखेंगे EMI नंबर हुआ कि नहीं हुआ, चेक कर लें। स्टार है 060। आप अब भी देख सकते हैं EMI नंबर इनवैलिड है अभी भी। तो अब इसमें हमें लगता है प्रॉब्लम सॉफ्टवेयर की है, तो किसी ने गलत वर्जन इस पर कर दिया है। तो हम इस पर सॉफ्टवेयर करके भी देख लेते हैं। तो अब इस पर सॉफ्टवेयर करेंगे। तो लावा आइरिस X1 ग्रांड की फाइल ये रही। तो इसे एक्सट्रैक्ट करेंगे। एक्सट्रैक्ट होने लगी, और इसका फोल्डर यहाँ आ गया है। एक्सट्रैक्ट हो जाने देते हैं। देख सकते हैं आप, एक्सट्रैक्ट हो चुकी है फाइल। अब इसे ओपन करना है, और SP फ्लैश टूल से ओपन करना है आपको, और फ्लैश टूल को ओपन करना है। देख
सकते हैं आप खुल चुका है ये। अब आपको स्कैटर फाइल चेक लेनी पड़ेगी। X1 ग्रांड यहाँ पे आपने रखी होगी, वहीं से ले लेना अपनी फाइल। और ये देखिए, ये ले लिया। अब इसे डाउनलोड कर देना है आपको। डाउनलोड हो रही है। और आपको वॉल्यूम माइनस का बटन दाबना है और डाटा केबल अटैच कर देनी है। प्रोसेसिंग चालू हो गई है, देखिए। टाइम लगेगा तो मैं वीडियो स्टॉप कर देता हूँ। जैसा कि आप देख सकते हैं सॉफ्टवेयर हो चुका है। तो पिन निकाल देंगे, बैटरी रिमूव कर देंगे, फिर ऑन करेंगे। फोन ऑन हो चुका है। देख सकते हैं आप, फ़ोन ऑन हो चुका है। अब इसका एमआई नंबर चेक करेंगे। एमआई नंबर चेक किया तो देखिए एमआई नंबर रिवील्ड हो चुका है। और इसका मतलब यह है कि सॉफ्टवेयर की कमी थी, जो एमआई नंबर रिवील्ड नहीं हो पा रहा था। अगर आपका नहीं हो पा रहा है तो सॉफ्टवेयर चेंज करके देख लीजिए। तो वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब करें और शेयर करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग।